नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों ये हुंडई का क्रेटा है 2015 मॉडल पेट्रोल। तो इसमें कस्टमर कंप्लेंट है कि गाड़ी इसका इंजन मिसफायर हो रहा है, मतलब सिलेंडर मिसफायर हो रहा है। इस फॉल्ट को अपन ट्रेस करेंगे और क्लियर करेंगे। तो आपको एक बार मैं लाइव फॉल्ट दिखाता हूँ कि इसके अंदर प्रॉब्लम एक्चुअली क्या हो रहा है। गाड़ी को मैंने स्टार्ट रखा है और अभी आपको मैं फायरिंग दिखाता हूँ। गाड़ी को मैंने स्टार्ट रखा है, लेकिन जैसा भी मैं गाड़ी को हल्का एक्सीलरेट करूँगा तो उसका इंजन है ना मिसफायर हो रहा है। और साथ में देखेंगे तो उसका जो चेक लाइट है ना ये ब्लिंकिंग कर रहा है। गाड़ी स्टार्ट करने के बाद ये लाइट जाना चाहिए, लेकिन आप देखेंगे तो ये जो चेक लाइट है ये कंटिन्यूसली ब्लिंक कर रहा है, येलो कलर का। और इंजन का भी कंडीशन दिखाता हूँ। इसका सिलेंडर मिसफायर हो रहा है, हल्का हिल रहा है। और आप दूसरा एक साइलेंसर से भी नोटिस करेंगे तो भी आपको फायरिंग से पता चल जाएगा। यहाँ पे साइलेंसर है इसका, और यहाँ पे फायरिंग देखेंगे ना तो यहाँ से कंफर्म हो जाता है कि ये इंजन भी मिसफायर हो रहा है। बुड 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 ऐसा आवाज़ आ रहा है उसमें। तो आपको इसको दो स्टेप्स में क्लियर करूँगा कि इसको अपन लाइव डाटा में कैसा चेक करते हैं और मैनुअली कैसे चेक करते हैं। तो इसको एक्सट्रूल PS70 प्रो स्कैनर के ऊपर उसको एक बार स्कैन करते हैं और वापस एक बार दिखाता हूँ। चेक लाइट उसका येलो कलर का साइन है, वो ब्लिंक कर रहा है। तो जाते हैं सीधा ऑटो स्कैन में। हुंडई का पूरा डिटेल आ गया। क्रेटा 2015 1.6 MPI। ओके, सिस्टम सिलेक्शन, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल ECM को अपन रीड करेंगे। रीड ऑल, रीड ट्रबल कोड। तो यहाँ पे जो फॉल्ट कोड शो हो रहा है P0300 रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्ट, और उसमें पर्टिकुलर वो सिलेंडर का फॉल्ट कोड भी जनरेट हुआ है। सेकंड में आ रहा है ये P0303 सिलेंडर 3 मिसफायर डिटेक्ट, और ये एक्टिव में बता रहा है, मतलब करंटली इसके 3 नंबर सिलेंडर में प्रॉब्लम है। और चेक लाइट ब्लिंकिंग कर रहा है। और गाड़ी अपनी स्टार्ट है, और इसमें अपन डायरेक्टली फॉल्ट जो दिखा है 3 नंबर सिलेंडर का, इस इंजेक्टर का फॉल्ट बता रहे 1 2 3 नंबर कॉइल का, और ये 4 नंबर 4। तो उसमें और एक चीज़ दिखाता हूँ, ये 3rd नंबर में बता रहा है। तो उसको लाइव डाटा में कैसा चेक करते हैं 3rd नंबर का जो सिलेंडर का मिसफायर है उसको। तो जो 3rd नंबर का मिसफायर बता रहे सिलेंडर, तो उसके लिए अपन है ना लाइव डाटा चेक करेंगे इसका। तो आपको एग्जैक्टली कंफर्म हो जाएगा कि क्या हो रहा है। और कभी गाड़ी में फॉल्ट भी नहीं रहता, फॉल्ट कोड शो नहीं होता है, फिर भी गाड़ी इंजन इसका मिसफायर होता है, सिलेंडर मिसफायर होता है। तो अपन लाइव डाटा से भी कैसे ट्रेस कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो उसमें अपन है ना, ये जो लाइव डाटा है उसमें अपन देखते हैं, उसमें अपन जो सिलेक्ट करेंगे टोटल काउंटर ऑफ कैटालिटिक डैमेजिंग मिसफायरिंग ऑफ सिलेंडर 1 2 3 4। तो उसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, कस्टम करेंगे, और यहाँ पे आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे जो एक्चुअल है ना, गाड़ी स्टार्ट होने के बाद यहाँ पे 0 रीडिंग आना चाहिए। तो 1 2 और 4 का बराबर रीडिंग आ रहा है 0, लेकिन जो 3rd का देखेंगे सिलेंडर नंबर 3 का, तो यहाँ पे ये रीडिंग गलत शो हो रहा है। मतलब कभी
300, 400, 500 ऐसा रीडिंग शो हो रहा है। एक्चुअली इसमें 0 रीडिंग शो होना चाहिए, लेकिन इसके अंदर जो कॉइल का फॉल्ट है इसके वजह से ये जो रीडिंग इसकी चेंज हो रही है। तो यहाँ से भी आप ऐसा भी ट्रेस कर सकते हैं। तो अपन एक बार उसका कॉइल चेंज करके इसका रीडिंग भी चेक करेंगे कि इसका भी 0 आ रहा है क्या। तो हमारे चांद भाई इसका कॉइल खोलेंगे आज 3rd नंबर और चेक करेंगे। तो ये कॉइल खोल दिया और अभी अपन दूसरा कॉइल डालेंगे उसमें। और ये पुराने वाली कॉइल है, यहाँ पे अपन ने नया वाला कॉइल डाल दिया। तो फाइनली मैंने जो 3rd नंबर है कॉइल वो डाल दिया और एक बार लाइव डाटा चेक करते और साथ में अपन मिसिंग उसका जो मिसफायर हो जाता सिलेंडर वो भी बंद हो गया क्या वो भी चेक करेंगे। तो एक बार गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट किया और देखेंगे तो ये इंजन उसका स्मूथ हो गया। पहला ये पूरा ऐसा वाइब्रेशन हो जाता था और सिलेंडर मिसफायर होता था। ये 3rd नंबर डाला है अपन ने। आज साथ में दिखाता हूँ। साथ में जो अपना साइलेंसर का साइड था वहाँ पे भी जो उसका फायरिंग से पूरा मिसफायर होता था वो भी चला गया, स्मूथ हो गया। और गाड़ी अपनी स्टार्ट है और ये चेक लाइट भी ऑटोमेटिकली चला गया कॉइल डालने के बाद। और उसको मैं थोड़ा एक्सीलेट करूँगा तो भी ये स्मूथ है। ये स्टीयरिंग से भी आपको पता चलता है कि स्टीयरिंग इंजन अपना स्मूथ हो गया। तो एक बार रेड ट्रबल कोड करेंगे क्योंकि ये चेक लाइट तो चला गया ऑटोमेटिकली, लेकिन यहाँ पे फॉल्ट कोड रहेगा तो उसको क्लियर करना पड़ेगा। रेड ट्रबल कोड सेम फॉल्ट कोड है तो उसको क्लियर करते हैं। अभी ये क्लियर हो जाएगा सक्सेस रेड ट्रबल कोड। तो यहाँ पे नो ट्रबल कोड। और लाइव डाटा में देखते हैं तो वापस अपन ये 4 सिलेंडर 1, 2, 3, 4 को अपन सिलेक्ट करेंगे। टोटल काउंटर ऑफ कैटालिटिक डैमेजिंग मिसफायरिंग ऑफ सिलेंडर 1, 2, 3 और 4 इसको कस्टम करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो गाड़ी अपनी स्टार्ट है। चेक लाइट ब्लिंकिंग था वो चला गया और साथ में यहाँ पे जो 3 नंबर सिलेंडर था उसका जो काउंटर है वो 200, 300, 400 समथिंग जा रहा था तो ये 0 आ गया। तो इसका वैल्यू एक्चुअली 0 ही होना चाहिए। तो आप कभी फॉल्ट कोड नहीं आता है कोई गाड़ी में तो भी आप लाइव डाटा से फॉल्ट को कंफर्म कर सकते हैं कि एग्जैक्टली कौन से सिलेंडर में मिसफायर हो रहा है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रहेगा। जय हिंद दोस्तों।